अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज की वीडियो है डब्बा ऑफ DRSO। इसका एक्सीलरेटर जो है ऑटोमेटिक अप डाउन हो रहा है, इसको चेक करेंगे। देखते हैं पहले स्टार्ट करके। देखिए इसका आइडलिंग जो है अप डाउन हो रहा है। स्टार्ट सब सही हो रहा है, लेकिन एक्सीलरेटर का मुश्किल है। इसका जो बवाबा है, अरबी में बवाबा बोलता है, इंग्लिश में थ्रॉटल बॉडी, इसको खोल के देखना पड़ेगा। पहले इसका सेंसर चेक करेंगे। इसका जो सेंसर है बहुत महंगा रहता है, इसको नया खरीदने से पहले थ्रॉटल बॉडी को चेक करना पड़ेगा। देखिए खोल दिया हूँ, अभी देखते हैं इसमें फॉल्ट क्या है। देखिए थ्रॉटल बॉडी को सही से साफ करने के बाद उसका सेंसर जो है उसको भी नया डाल के फिर भी चेक कराएंगे। देखिए पानी गिर रहा है, एक लेन पानी का भी है। इसके अंदर भी कचरा वचरा है, सब क्लीन करके पेट्रोल से साफ करना पड़ेगा। ये पेट्रोल गाड़ी का नंबर 1 मैकेनिक है, मेरा उस्ताद है। देखिए अभी थ्रॉटल बॉडी को चेक कर रहा है। هلا احنا غيرنا ذا وغيرنا ذا. وين الحساس اللي معاك وين؟ اليوم بكيت بوابه هذا الجديد اسود يعني. السوداني كان من الجنب الثاني، جينا عنده في الليل قال غيروا هذا، غيرنا هذا ب 500 ريال، طلع مش منه. قال غيروا واحد ثاني صغير غيرناه، طلع مش منه. لفيت هذا كنا هناك مقدمه وخلينا عارف انه جوابك. ये देखिए इसका दूसरा एक्सेस भी चेंज कर चुका है, बोल रहा है 500 रियाल का, फायदा नहीं हुआ। ايش فيها؟ فيها فراغ. फर्क يلا ما كويس البوابه دي شايفها؟ फर्क في البوابه لازم تكون قافله مره. انا بحاول لك ما في البوابه ذي ب 3000 تعمل ريال. معاك هنا بتعمل معاك صرف في البنزين والله. بعض ثلاثه. البوابه ذي ما حصلناها في جده. ده جاب واحد. هذه لا دي ما نفسها. بس المدير عاد نفس الموديل نفس المواصفات حق السياره. देखिए ये थ्रॉटल बॉडी का प्रॉब्लम है, सब सही है। ये देखिए ये गैप है, इसलिए पूरा बंद नहीं हो रहा है। بغير البوابه دي ये दूसरा गाड़ी का पुराना, इसको देखे फुल पैक है, थोड़ा भी गैप नज़र नहीं आ रहा। ऐसा रहना चाहिए। पहले इसको ऐसी डलको से सही से साफ करना पड़ेगा, फिर पेट्रोल से धुल के हवा मारना पड़ेगा। كيف؟ خلي الهواء يعبي. 2-3 बार अच्छा करके साफ करना पड़ेगा इसको। लास्ट में पेट्रोल से भी धो के फिर हवा मारेंगे। يلا يفتح التامين ده يمكن مليانه ذاك معك. رحنا الشركه قالوا ما في. الله اعلم حصلت تشبيح ولا ما تعرف احد في جده؟ ها؟ قال لك 3000 من اليوم مدري من وين، من الشركه في نفس خارج المملكه، من ابو ظبي ما ادري من وين. قالوا لك قلنا اول بوابه، قال لك لا الشركه ما في، نطلبها لك طلب تجيب على 15 ريال. ये थ्रॉटल बॉडी जो है बोल रहा है कंपनी में अभी معك مفتاح كمان. स्टॉक नहीं है, 15 दिन बाद में आएगा। फिर भी रेट भी उसका देखे 3000 रियाल, बहुत ज़्यादा है। देखते हैं इसी को बन जाएगा तो सही है। इसका जो सेंसर का ऑयल सील जो वो भी चेंज करेंगे, रबर। अभी देखते हैं, नया सेंसर लगा के देखेंगे। देखें सब साफ हो गया है। अभी इसको ये देखें एहसास भी नया लगा दिया हम। इसका जो अंदर साइड में देखें, इसको भी साफ कर दिया है, साफ हो गया सब। अभी फिट करेंगे, फिर इसका पैकिंग लगा देते हैं।
دول المحبب ده देखिए लाई को इस पर लगा बंद करके रखा दिया था क्योंकि साफ करने में कहीं कचरा वचरा मत चला जाए अंदर। الشحن شغاله بتنظف في الوسخ. لا في جماعة ذات من جماعتكم موجودين هناك. देखिए लाई सब लग गया है, अभी एक्सीलेटर का केबल चढ़ा देते हैं। देखिए केबल भी लग गया, अभी थ्रोटल बॉडी को फिट कर देते हैं, मिसमार भी लगा देंगे। बिस्मिल्लाह। देखिए 3 मिसमार है 12 नंबर का, तो अब लगा के टाइट कर देंगे। रेडिएटर में पानी डालेंगे। المويه من وين تجيب المويه كيف يا؟ معقول يا اخي؟ ها؟ ما عندي مسدس هنا مجاهد، كلها هناك. سويتوا مويه؟ ايوه ركب شغل. بسم الله هاي بسم الله. توكلت على الله. بسم الله. देखिए इसमें महंगा वाला सेंसर चेंज करके भी फ़ायदा नहीं है, उसको एक पुराना ही लगा के फिर देखेंगे, उसको वापस करेंगे। سكر स्विच। इसका पंखे भी देखिए डायरेक्ट है, स्विच ऑन करने में पंखा चालू हो जाता है, इसको भी ऑटोमेटिक में प्लग कनेक्शन करना पड़ेगा। देखिए अभी पुराना सेंसर ही लगा देंगे इसका। देखिए इसका जो सेंसर का थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, पहले स्टार्ट करके देखें। ये इसका वजह से पेट्रोल भी ज़्यादा पीता है क्योंकि ज़्यादा रेज हो रहा है गाड़ी। अभी पुराना सेंसर लगाएंगे, इसका फीस नहीं लगाने का। फिर इसका थ्रोटल बॉडी का जो दरवाजा है उसको दबा के फिर स्टार्ट कर देते हैं। अभी देखें थोड़ा रेस सही हो गया है, पहले बहुत रेस हो जाता था स्टार्ट करने में। अभी बंद करके स्टार्ट करेंगे फिर। شغل। अभी सेंसर का फीस लगा देते हैं। ये थ्रोटल बॉडी का दरवाजे का प्रॉब्लम है, इसलिए ये मसला बना हुआ है। تظبط معاك الا ترجع المروحه اوتوماتيك، الحساس حقها مربوط بالبوابه يا حبيبي. المراوح. طيب ايش الحل؟ يا اخي انا دحين بروق لك الهواء بظبط لك، لكن انت تبغى الشغل المظبوط المروحه هذه تشتغل اوتوماتيك، ليش مشغلها على طول؟ बोल रहा है पंखा डायरेक्ट नहीं छोड़ा है,
उसको ऑटोमेटिक के साथ क्यों नहीं लगा बोल के बोल रहा है, क्योंकि इसके साथ कनेक्शन है उसका बोल के। अभी फिर भी देखिए रेस थोड़ा ज़्यादा ही है, इसको दरवाजे को थोड़ा सही से दबा के रखना पड़ेगा। पंखा का ऑटोमेटिक वो बाद नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह दिखाएंगे। इसका सेंसर कहाँ लगा हुआ है, कटआउट कौन सा है, मुमकिन पहले जो ख़राब हो गया होगा सेंसर, इसलिए डायरेक्ट कर दिया होगा। يركب مروحات اوتوماتيك ايش المروحه لازم ها اوتوماتيك كويس. ايه طب خلاص ركبها اوتوماتيك يا الكهربائي يركبها اوتوماتيك عندنا خلاص. طيب ما مشكلة इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे इसको ऑटोमेटिक के साथ कैसे कनेक्शन करेंगे, इसका रिले कौन सा देखेंगे। अभी थोड़ा इसका दरवाजे को थोड़ा सेट करेंगे, देखेंगे नज़दीक लेके आ सकता है नहीं। فين مقفل مفتوح مفتوح ها الباب مفتوح. ايوه بس بقى نمسك شوف صح वापस زياده अभी देखिए आवाज़ सही हो गया है। पहले सेंसर बदली करके ये सब बहुत महंगा है, लेकिन बदली करने से पहले सही से चेक करना पड़ेगा। शक्कर شغل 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 هذا لو بوابه مضبوط नहीं نقدر ننزل زياده، لكن بوابه ما مضبوط ايوه هذا اخر شيء आखिर से देखिए अभी सही हो गया इंशाल्लाह। आज की वीडियो में वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक करो, शेयर कर दो। अस्सलाम वालेकुम।